क्या हो गया? देखिए बिल्कुल ही हालत खराब हो गई है। सोचा नहीं था कि सो के टाइम पे धूप लगी हुई थी। सोचा अरे यार बैल फंस गया नीचे। ये हे गाइस, वेलकम बैक टू नवीन की ब्लॉग। स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे एक नए ब्लॉग में। और आज के दिन की ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग भी हो चुकी है। बाकी मेरा नाम है नवीन नेगी और मैं उत्तराखंड के पौड़ी जिले में स्थित खूबसूरत टीला गाँव से बिलोंग करता हूँ। आज की ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग हो रही है सुबह के 10 बजे से। और 10 बजे का मौसम देखे कुछ इस प्रकार से हो रखा है। मतलब ना धूप तेज़ लग रखी है और ना ही बारिश वाला सीज़न हो गया है, सीन हो गया है। बाकी अभी चलूँगा मैं दोनों, यानी कि जो हमारे चौलाई के खेत हैं उनमें खरपतवार निकालने। और बोरे जी लोग तो जा चुके हैं, ठीक ऊपर ये चोटियाँ दिख रही हैं, तो इसके लिए बोलते हैं हमारे वहाँ डांडा, तो वहाँ जाना पड़ेगा अभी। बाकी मैं जाऊँगा अभी चाय लेके। और बौड़ी जी ने बना दी है चाय। अभी तो बौड़ी जी का बर्तन धो रहे हैं और इसके बाद चाय ले जाते भाई। चलो जी दोस्तों, पहुंच चुके हुए हम डांडा के ऊपर ठीक चोटी पे। और ये रहे अपने खेत चौलाई के जो यहाँ पे दिख रहे हैं। और यहाँ पे लगा रहे हैं चाचा जी और बौड़े जी लगा रहे हैं अभी दनवा। बाकी यहाँ से कुछ इस प्रकार से दिखता है अपना गांव, खूबसूरत सा टीला गाँव। बाकी ये रहे अपना खेत खलियान जितने भी दिख रहे हैं। तो इस साइड को देखो, पूरे खेतों में आलू ही आलू लग रखे हैं। और सामने पे भी इस वाले खेतों में भी आलू ही आलू लग रखे हैं। तो इतने सारे आलू होते हैं भाई, जो हरे भरे खेत दिखाई दे रहे हैं इस साइड को, तो ये सब में आलू लग रखे हैं। तो इतने ज़्यादा खेत हैं हमारे वहाँ पे आलू के। और इस साइड को कमी है, ज़्यादा इस साइड को हैं। और गांव के नीचे भी है। तो इतने ज़्यादा आलू काफ़ी मात्रा में होती है हमारे वहाँ। मतलब एक ही आदमी के 4-4, 5-5 क्विंटल आलू हो जाते हैं इधर। फिर हम बाहर सेल करते हैं, उसको बाहर बेचते हैं। पर दाम उतना नहीं मिल पाता है जो जितनी मेहनत की होती है, क्योंकि यहाँ से आलू जाता है 20 रुपये किलो, 15 रुपये किलो ज़्यादातर। और इसमें भी देखो कितनी मेहनत लग रही है, जो इसमें अभी दनाव लग रहा है। इसमें खरपतवार निकालना है 2 बार, इसमें गुड़ाई होगी और फिर इसको कटाई के लिए 4 बजे उठना पड़ेगा इसकी दाएँ करने के लिए। बस इसकी जो होती है ना छटाई, तो इसको 4 बजे करना पड़ता है। तो इस पर काफ़ी मेहनत लगती है, सबसे ज़्यादा मेहनत लगती है चौलाई में। परेशानी होती है एक खेत से दूसरे खेत में बैलों को ले जाने में। ये देखिए रास्ते में बड़े बड़े जो भीड़ होते हैं, तो उनमें काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है भाई। दोस्तों एक बार एक खेत 2 खेत लगाने के बाद अब रह गया ये तीसरा वाला खेत। और 2-3 खेत हमारे रह गए नीचे की तरफ। बाकी अभी बैलों को ऐसे ही लेके चलेंगे हम ऊपर। तो ऐसे कैसे ले जाते हैं ऊपर वाले खेत में दिखाते हुए आप लोगों को। जैसे ये है तो ऐसे ही चढ़ाएंगे, मतलब इनको खोलेंगे नहीं और टाइम कम लगेगा उसमें। चलो बोलो जी, पकड़ो तुम। बो, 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 ये देखो तुम, ये चले गए। तो ये होता है बैलों को ऊपर ले जाना भाई। अरे यार बैल फंस गया नीचे। ये देखे दादी जी कितनी बड़ा बोझा ले जा रहे हैं भाई, घर की लकड़ी भाई साहब। ये देखो भाई कैसे कैसे रास्ते से बैलों को ले जाना पड़ रहा है। चलो चलो जी। यहाँ देखिए, यहाँ बड़े बड़े झाड़ हो रखे भाई। मतलब जो गेहूँ बो रखे थे वो गेहूँ दोबारा हो गई इधर। और इधर बो रखी है चौलाई। हाँ। एक खेत लगने के बाद आ गई भाई हमारी गर्मा गर्म चाय। और खेतों में यही चीज़ का आनंद है भाई, मतलब सुकून से बैठ जाओ और चाय पियो, फिर करो काम भाई। यहाँ से गांव का नजारा लो, क्या शहर लग रहा है। वाह, राजधानी बनने वाली है यहाँ। हाँ, यहाँ से देखो भाई कितने दूर दरार के व्यू भी दिख रहे हैं, पहाड़ियाँ नज़ारे। वाह, इसको आनंद करने की यही चीज़ें देखने के लिए पहाड़ों में लोग तरसते हैं भाई। और हम इस चीज़ का आनंद ले रहे हैं लाइव। लगी है भयंकर वाली। और अभी हमारा दनाव लग ही रहा है भाई, दनाव ख़त्म नहीं हुआ। और यहाँ देखिए मौसम कैसा हो गया भाई, बिल्कुल बारिश लगी भयंकर वाली, तगड़ी वाली बारिश लगने वाली है कुछ देर बाद। और बारिश में भी दनाव लगाना पड़ रहा है। और इस यहाँ पे अभी 3 खेत बच गए थे, तो अभी तो लगाना बंद हो गया इस बार। इसके बाद हम करेंगे बंद भाई, क्योंकि बारिश आएगी तो नहीं हो पाएगा काम भाई साहब। बारिश में भी अच्छे काम करना है।
चलो जी, बढ़िया लग रहा है भाई आज तो। ये हो रही है नेचुरल फार्मिंग भाई, क्योंकि बारिश के दिनों में भाई खाना तो कुछ करना पड़ेगा। इसी को बोलते हैं किसान की मेहनत। देखो भाई, उसके फल नहीं देखो, अनाज ना देखो। ये देखो किसान की मेहनत इतनी भयंकर रहती है कि क्या ही बताएं। बादल कड़कने लग गए हैं, नीचे से काले बादल आ गए हैं और बारिश लगी हुई है। साथ में अपना हल चल रहा है और साथ में हमने रखी हुई है चाय गर्मा गर्म। और यहाँ पे देखिए बड़े बड़े झाड़ उखाने पड़ रहे हैं भाई साहब। ये है हमारे ब्लॉगर मिस्टर नवीन नेगी। लगे पड़े हैं भाई। ये बोल रहे हैं कि ऊपर वाले के ऊपर मत छोड़ो, सब कुछ खुद भी करो कुछ, इसलिए लगा हुआ पड़ा है भाई। मिस्टर नबी, मेहनत कैसे लग रही है? बहुत भयंकर मेहनत, मजा आ रहा है ना? ऐसी मेहनत करने हमें बचपन से सिखाया जाता है। क्या बोलते हो? ये देखो क्या घने बादल लगे हुए, और फिर भी नबी बोल रहा है कि मैं हिम्मत नहीं हारूंगा। हिम्मत को तो दाग देनी पड़ेगी भाई लड़की की। खराब। चलो जी, ओले के साथ साथ हमारा कार्यक्रम भी यहीं पे ख़त्म होता है। और आज का कार्यक्रम बहुत ही भयंकर, ये देखे भाई, वीडियो बनाने वालों को देखे वीडियो बनाने वालों को दिखा था हमें। ये देखे क्या बुरे हाल हो रहे, जैकेट पूरी भीग गई है। और अब जाके हमने यहाँ पे हल उतारा भाई। ओ भाई, और बड़ो जी लग गई है सामान से बैठने पे। चाय बड़ो, एक चाय हो जाए। ठंडी के मौसम में चाय बहुत काम करेगी। हे तुम बरखा लेगी दानव लगानो। देखिए बिल्कुल ही हालत खराब हो गई है। सोचा नहीं था कि सुबह के टाइम पे धूप लगी हुई थी, सोचा नहीं था इतनी तेज बारिश आएगी। अब यहाँ से बैलों के लिए रास्ता भी नहीं है, रास्ता भी निकालना पड़ेगा। भाई साहब, और कुछ टाइम बाद इसमें गधेरे भी आने लग जाएगा और उससे और हालत ख़राब हो जाएगी हमारी। हम घर नहीं जा पाएंगे उसके बाद। ला दो चाय। ये ले ले चल भाई, साथ साथ में ओले पड़े भाई, बड़े बड़े ओले पड़ने लगे। अब बारिश रुकी और ओले चालू हो गए। ये देखिए कितने बड़े बड़े ओले गिरने लगे। हालत देखिए, हालत कैसे हो रही है। ओहो, बिल्कुल ही हालत खराब हो गई। अब देखिए कितने तेज ओले। ओहो ओ भाई मजा दे मस्त कलंदर। वाह वाह, चलो आज तो मजा आ गया भाई। ऐसे दिन कभी कभी आते हैं। एक हिसाब से खराब भी है, एक हिसाब से सही भी है। ठीक है, जो ठीक है। जोरदार हवाएं, जोरदार ओले, जोरदार बारिश, क्या क्या देखने पड़ेंगे। इधर आप फोन भी बंद करना पड़ेगा दोस्तों, मौसम बिल्कुल ही ज़्यादा ही ख़राब हो गया है। ये क्या हो गया? ये क्या चमत्कार हो गया? हे जगन्नाथम, इधर तो अब हम डूबने वाले ही रे बाबा।
कैसी बारिश होगी रे बाबा। ये बाबा ये तो अब गधेरे आने लग गए रे गाँव के बीच। तो हो कितने बड़े बड़े धारे भी आने लग गए। चलो जी चलो जी। तो भाई अब बैल पकने वाले कुछ टाइम बाद। फिर ठंडा होना है। क्या हो गया? हे जगन्नाथम। घर में आते आते इतनी तेज बारिश लग गई भाई, साथ में ओले भी पड़े थे। इधर तो घर के अंदर भी पानी घुस रखा है। और मेरी हालत देखिए लगा सकते हो कितना भयंकर बारिश आई होगी भाई। और ओले इतने तेज पड़ रहे थे कि हाथ में भयंकर चोट लग रही थी भाई। मौसम का कोई भरोसा नहीं रहता पहाड़ों में, कभी मौसम देखो हवाओं के साथ जोरदार बारिश चल रही है और इतनी तेज हवाएं भी चल रही है। शाम का वक्त है दोस्तों और अब जाके बारिश रुकने के नाम लिए है और अब जाके मौसम थोड़ा सा ठीक ठाक लग रहा है। वैसे बादल तो लगे हुए हैं पर इस साइड तो खाली लग रहे हैं, मौसम साफ दिखाई दे रहा है। बाकी शाम के टाइम पे तब से शाम के टाइम पे अब जाके बारिश रुकी है। और भाई साहब आज तो हालत ख़राब हो गई थी। दिन के टाइम पे भी खतरनाक वाली बारिश लगी, उसके बाद भी भयंकर बारिश लगी। और जब हम दोनों लगा रहे थे तो उस टाइम तो गारे पड़ गए थे और उस टाइम इतनी हालत ख़राब हो गई थी कि भयंकर चोट लग गई थी भाई, क्या ही बोले तब।